मेरी वाइफ सुबह सुबह प्याज को खराब करना शुरू हो गई। मैंने बोला ये प्याज को खराब क्यों कर रही हो, वो भी इतने सारे। तो वो बोली ये प्याज खराब नहीं कर रही हूँ, एक 5 स्टार की घर पे ही रेसिपी बना रही हूँ। मैंने कहा क्या बात कर रही हो, ऐसे तो प्याज खराब हो जाएंगे और तुम कह रही हो 5 स्टार की रेसिपी। तो बोली मुझ पे भरोसा करो, मुझे कुछ समय तो दो, सिर्फ 5 मिनट दो और उसके बाद मैं आपको एक ऐसी रेसिपी चखवाऊंगी आप 5 स्टार भी भूल जाओगे और आप कहोगे भाई वाह आज तो घर पे ही आनंद आ गया। मैंने कहा ठीक है, तो चलिए आप सबको भी वो रेसिपी बताता हूँ, लेकिन उससे पहले दुनिया के कौन से कोने से आप ये वीडियो देख रहे हैं कमेंट करके बताएं ताकि हम आपको थैंक्स कर सकें। पिछला थैंक्स आता है उमेश जी को फरीदाबाद से और हरी जी को गुजरात से। तो सबसे पहले हमने छोटे छोटे कुछ प्याज ले लेने हैं और उनको छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेना है, या फिर मैं कहूँ उनका छिलका निकाल लेना है, दैट्स इट, काटना नहीं है। इसमें हमने जब छोटे छोटे टुकड़ों में काट के निकाल लेंगे कुछ इस तरीके से ढेर सारे प्याज, तो हमने इसमें चाकू की मदद से कट लगा लेने हैं। आप देख सकते हैं चाकू की मदद से इसमें कितनी आसानी से कट लग रहे हैं। ऐसे ही आपको एक एक करके